एक पुराना बंगला पहाड़ी पे खड़ा था। गांव के बाहर था, कोई पास नहीं जाता था। लोग इसे भूत बंगला कहते थे। बोलते थे कि अजीब चीजें होती हैं वहां। किसी ने चीख सुनी, किसी ने रोशनी देखी। वो बंगला एक रहस्य था, अंधेरा और खामोश था। खिड़कियों पे तख्ते लगे थे, बघाल उजाड़ गया था। हवा भारी लग रही थी, जैसे कोई देख रहा हो। तीन दोस्त रहते थे गांव में। रोहित बहुत बहादुर था, समीर क्यूरियस था, अनुज डरपोक था पर दिखाना नहीं चाहता था। उन्होंने भी बंगला के किस्से सुने थे, वो खुद देखना चाहते थे। एक दिन उन्होंने प्लान बनाया, रात को बंगला जाएंगे, टॉर्च ले जाएंगे, सच्चाई दिखेंगे। अंधेरी रात थी, हवा जोर से चल रही थी। लड़के गांव के किनारे माइले। घबराहट भी थी और एक्साइटमेंट भी। पहाड़ी चढ़ने लगे बंगला की तरफ। गेट खोलने पे खर खर की आवाज आई। रास्ता झाड़ियों से भरा था। मेन दरवाजे तक पहुंचे। रोहित ने धक्का दिया, दरवाजा जोर से खर खर किया। लटके अंदर गए। अंदर की हवा ठंडी और गीली थी। धूल और साड़ने की स्मेल आ रही थी। मगदी के जाले हर जगह थे। अपनी ही सांस की आवाज सुनाई दे रही थी। टॉर्च जला के इधर उधर देखा। लड़के धीरे धीरे बंगला में घूम रहे थे। हर कमरा खाली और धूल से भरा था। उन्हें एक बड़ी सीढ़ी मिली। वो ऊपर जाने का सोचा। चट्टे हुए आवाज सुनाई दी। कोई धीरे से गुनगुनाने की आवाज थी। रुक कर सुना, आवाज बैंड हो गई। सीधी चढ़ते रहे, ऊपर पहुंचे। एक लंबा कॉरिडोर था, कई कमरों तक जाता हुआ। कॉरिडोर में चलने लगे। अचानक पीछे वाला दरवाजा जोर से बंद हो गया। लटके डर गए, दिल जोर से धड़क रहा था। वो फंस गए। अरे भाई, 90% किसान रामू जैसे क्यों नहीं बन पाते? क्योंकि सिर्फ मेहनत से काम नहीं चलेगा, साथ मिलकर काम करना भी बहुत जरूरी है। रामू का तो बड़ा सपना था, वो अपने खेतों में खूब फसल उगाए और विलेज का सबसे अमीर किसान बने। उसने अच्छे बीज लिए, अलग अलग खाद डाली, पानी का भी इंतजाम किया। फसल तो खूब लहलहाने लगी, लेकिन अचानक एक बड़ा तूफान आया। रामू की सारी मेहनत बेकार हो गई। थोड़ा दुख तो हुआ, पर हिम्मत नहीं हारी। इस बार उसने अपने दोस्तों से मदद ली। सबने मिलकर खेत जोता, नए बीज बोए और खूब मेहनत की। कुछ महीने बाद खेत फिर से हरे भरे हो गए। सबने मिलकर खुशियां मनाई। रामू समझ गया कि सपने पूरे करने के लिए सिर्फ मेहनत नहीं, दोस्तों का साथ भी चाहिए। और इस तरह वो न सिर्फ एक अमीर किसान बना, बल्कि एक अच्छा दोस्त भी बना। हेलो दोस्तों।